आज मैं आपको ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां से आप फ्री में साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, वो भी अपनी वीडियो के लिए। तो आपको सिंपल क्रोम पे आना है। क्रोम पे आने के बाद आपको इस वाली वेबसाइट का नाम लिख देना है। लिखने के बाद आप गो पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ से देखिए इतने सारे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे। अब यहाँ पर डाउनलोड कैसे करें, जो भी आपको साउंड इफेक्ट पसंद आए उस पर आप क्लिक कर दीजिए। अब क्लिक करने के बाद आप नीचे जाएंगे तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए। अब ये देखिए डाउनलोड हो चुका है। ऐसी जानकारी के लिए लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि बहुत मेहनत से बनती है ये वीडियो।